की ऐसी गर्जी राघो मच्छ की जैसे शेर सरेरा खाए। और राजा राजा को ललकारा, राजा तेरा बुरा हो जाए। निकल ले यहाँ से दुष्ट, फिर कभी नहीं आना। चुटिया पकड़ी क्यों होनी ने सर पर मौत पुकारी आए। मुल्क में तिरिया मुझको मर गई, मछला इश्क लगाया आए। जब मुह देखेगा उदल का पीछा फिर देखेगा ना आए। जैसा राजा तू दिखे है मेरे बालम के बरदार। तेरे जैसे राजा मेरे पति के हाथ चिरम भरते हैं। मेरी खाल खिंचवा कर भूसा न भरवा दिया तो मेरा नाम मचला नहीं। कि खाल कढ़ा कर भूस भरवा दूं जो मेरा नाम मचल देना। इतनी सुनकर राजा बोला, रानी सुन लो कान लगाए। कोई रोज का यह जोवन है फिर यह रूप रहेगा नाय। नाम छोड़ दो आल्हा का तुम और पथरी में करो दरबार। ऐसा वक्त नहीं मिलने का, चाहे लाख धरो अवतार। इतनी सुनकर रानी मछला ने ज्वाला सिंह से कहा सुना है। ससैयों के जत्ते में हाथ न लगा। मेरी प्यारी मछला, ये रूप कुछ ही दिन का है। मैं कहता हूँ आला को भूल जाओ और मेरे साथ पथरी चलो। पथरी 100 रानियां तेरी दासी होंगी प्यारी मछला। भिंड ततैयों के छत्ते में राजा मत ना डाले हाथ। नाग बसे हैं गढ़ सिर में जिसका डसा बचे है नाय। उदल मलखे की गर्जों में चलती पवन बंद हो जाए। उसका गढ़ में नाग बसे हैं, नाग उनका डसा हुआ बसता नहीं है। मलखान उदल के चलने से चलती हुई पवन बंद हो जाती है। मछला मछला को ललकारा, दुखिया तेरा बुरा हो जाए। जान के तिरिया तुझको छोड़ू नहीं, जम घाट देऊ पहुँचाए। जितनी तिरिया है महबे में सब पथरी में लू मंगवाए। बांदी करके सबको छोड़ू, दाना डले वहाँ पर जाए। गुस्सा खाकर ज्वाला सिंह ने अपनी ली तलवार उठाए। तुझे मंगा लू पथरी गढ़ में जो मैं भूरी सिंह काला। मैं कालका देवी का भक्त हूँ और उनकी कृपा हमेशा मेरे ऊपर रहती है। अगर मैंने महोबे की सारी औरतों को पथरी में न मंगा लिया और अगर मैंने तुझे भी पथरी में न मंगा लिया तो मैं भूरी सिंह का लाल, कालों का काल, ज्वाला सिंह नहीं। इतनी कहकर वहाँ से चल दिया और पथरी में पहुँचा जाए। करी तैयारी अब पूजन की, सब सामग्री लई मंगाए। हाल मंगाया है सोने का, घी का बर्तन लिया समाल। 5 नारियल गरी छुआरे, 5 रंग बीड़ा धरा समाल। होम रचाया ज्वाला सिंह ने जब खुश हुई शारदा माए। हाथ जोड़ कर दी पर कम्मा और चरणों में लेटा जाए। जो मेरी मंशा पूरी हो जाए दोहरी ध्वजा दे चढ़वाए। मेरा सिंहासन जब मुर्गे का देवी गरज गरज रह जाए। हाथ जोड़ कर राजा बोला, मेरी तकसीर माफ हो जाए। चढ़ी जवानी कुछ ना सूझे, मुझे इश्क ने लिया दवाए। हे माँ मुझे माफ करना, मुझे मछला के इश्क ने पागल बना दिया है माँ। नाम सुना था मैंने मछला का, अब आंखों से देखा जाए। बाग नौलखे की रोसों में अपनी तीजों रही मनाए। जैसी रानी वह मछला है ऐसी किसी देश में ना है। मेरा बाज लगा मछला से, उसने करी गर्व की बात। सुनकर बातें ज्वाला सिंह की देवी साहस दम पड़ जाए। इन बातों को मत ना बोलो, राजा तेरा बुरा हो जाए। तुम्हारे भक्त का अपमान किया है, मुझे अब सब कहे हैं। माँ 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 मुझे मछला चाहिए, माँ मछला चाहिए।
मुझे बचला दिला दो। मुल्क की तिरियां क्या सब मर गई, महबे इश्क लगाया जाए। बड़े लड़ैया है महबे के, जिन घर ब्याही मच्छल देना। अमर गुरु के वो चेला है, जिनसे लड़े न पावे पार। जितनी विद्या है अमरा पर, इतनी किसी और पर ना। अगर मेरी मनसा पूरी हो जाए तो माँ मैं तुम्हारी तोरी पर तोरी ध्वजा चढ़ाऊंगा। माँ तोरी ध्वजा चढ़ाऊंगा। पर मैं नहीं कदम महबे में, चाहे मूड़ मार मर जाए। मेरे बूते के नहीं बना फर, उनका बार न झेला जाए। जो सुन पावे सिर से वाला, फिर कुछ रहे ठिकाना ना है। इतनी खबर सुनी राजा ने, मैं देवी का लेऊं बलाए। हाथ जोड़ कर करी खुशामद, और चरणों में लोटा जाए। पहला बेटा हो मछला से, वह तेरी दूंगा भेंट चढ़ा है। मुझे मिला दे तू मछला से, जिंदा गुन भूलूंगा ना। अगर आपकी कृपा से मुझे मछला मिल जाए तो मछला से होने वाली पहली संतान मैं आपको चढ़ा दूंगा। माँ आपको अर्पित कर दूंगा। माँ आपको अर्पित कर दूंगा। तो चार वीर जो सबसे भारी, वह देवी ने लिए बुलाए। हुक्म सुनाया है वीरों को, अब तुम सुन लो कान लगाए। अटने के धोरे एक पटना है, जहाँ पर महुआ लिया बसाए। वहाँ पर दुल्हन है आला की, उसका लाओ पलंग उठाए। जाओ मेरे दूतों जाओ, यहाँ से अटने के दोहरे एक पटना है, जहाँ पर महोबा बसा हुआ है। वहाँ आला की दुल्हन रहती है, जाओ उसका पलंग उठा लाओ। अरे इनको छोड़ दिया रास्ते में, अब मछला का सुनो बयान। एक पहर बीता दो पहर हो गए, पहर तीसरा पहुँचाया है। उदल आया जब बेले से, उसने हुक्म दिया करवाए। हनी बदल गई संज्ञा हो गई, भक्त शाम का पहुँचाया है। करो तैयारी अब चलने की, मैं भाभी का लेऊं बलाए। रोज का अरसा हो गया, जब दिन बीत गए दो चार। व्रत एकादशी का बरती, व्रत एकादशी का बरती। आल्हा मंडली की नार, वक्त शाम का जब आ पहुंचा। नहाने गई मछल देनार, जितना जादू था मछला का, सारा उसने धरा उतार। चार वीर जो थे मछला पर, वह डिब्बे में दिए छिपाए। नहाए धोए कर गंगा जल से, फिर पूजा में बैठी जाए। इंदल सौंप दिया सासों को, जिसका नाम दिवल देना। और सवा पहर की पूजा करके, मछला सो गई पांव पसार। सोता देकर रानी मछला को, सबने मिलकर कहा सुना है। जल्दी ले चलो पलंग उठाकर, अब क्यों रखी देर लगा है। जो कहीं आंख खुले रानी की, फिर कुछ रहे ठिकाना ना है। जिंदा नहीं छोड़े चारों को, सबकी लेंगे कैद कराए। यह मन मान गई चारों के, और हृदय में गई समाय। एक एक पाए एक एक पागे पकड़ा है, और ऊपर कोलिया पलंग उठा है। लेकर पलंग चले मछला का, पथरीगढ़ में पहुँचे जाए। ऐसी गाफिल वह सोबे है, उसको खबर दरा है ना। इतनी बात सुनी वीरों की, खुश हो गई शारदा माँ। चली भवानी अब मंदिर से, और जल सिंह पर पहुंची जाए। जहां पर सूबे था ज्वाला सिंह, दाखिल हुई वहां पर जाए। पलंग भरा है तेरे बाग में, अब क्यों रखी देर लगाए। इतनी बात सुनी चंडी से, राजा बहुत खुशी हो जाए। भूल के राजा गड़गज हो गया, और आपे में नहीं समाए। चढ़ पड़ा राजा रंग महल से, दाखिल हुआ बाग में जाए। जहां पे पलंग धरा मछला का, वहाँ पर राजा पहुँचा जाए। देख के सूरत रानी मछला की, लड्डू फूट पेट में जाए। मछला आप मछला।
फटी पपीरी जब दिन निकला, अरे फटी पपीरी जब दिन निकला, वक्त सुबह का पहुँचाया, ठंडी हवा लगी रानी को, आंखें खोल खोल रह जाए, सोती सोती बैठी हो गई, इधर उधर को देखा जाए, होश बिगड़ गए रानी मछला के, मन में गई बहुत घबराए। अरे हिड़की बन गई है मझला की, आंसू गिरे धरन पर जाए, सामने देखा जब दुश्मन को, मछला बहुत गई घबराए, बोली रानी जब ललकारी और राजा से कहा सुनाए, अरे अधर्मी पथरी वाले, जल सिंह तेरा बुरा हो जाए, अपने आगे तू पा देगा जैसा किया हमारे साथ, कुंडल काट लिया मछला ने और राजा से कहा सुनाए, जो तू कदम धरे कुंडल तेरे एक माई दो बाप, जो तू दगा करे मछला से, तुझको गहरा लगे शराब। रिनीज, तुम उसे छल नहीं करना, तुझे शराब लगेगा अधर्मी। अरे एक बरस तक तू भैया है तेरी बहन मछल लेना, एक बरस तक, एक बरस तक तू भैया है तेरी बहन मछल देना, हाथ लगावे जो मछला को, सारा डूब जाए परिवार, मुझे भरोसा है उदल का, वह पतरी में पहुँचे आए, जो मेरा वादा पूरा हो जाए, मुझको एक बरस हो जाए, कोई नया दे मोहबे वाला, राजा सुन लो कान लगाए, जैसी गंगा तुमको भावे, फिर तुम बैसो करियो वाय, यह मन मान गई राजा के और हृदय में गई समाए। तेरा नास हो, तेरे एक माँ और दो बाप है, एक बरस तक तू मेरा भाई है, अगर मुझे कोई लेने नहीं आया तो तेरे जैसी मर्जी हो वैसे हो जाना। आगे आगे ज्वाला सिंह है, पीछे चली मछल देनार, पहुंची रानी शीश महल में, जब राजा ने कहा सुना है, बैठी चैन करो महलन में, तुमको कौन पड़ी परवाह, जितनी रानी मेरे महल में, सेवा करें तुम्हारी आए, सुगा पंखनी मेरी बेटी है, वह तेरी सेवा करे बनाए, इतनी कहकर चला वहाँ से, रनवासों में पहुँचा जाए, बोला ज्वाला सिंह रानी से, त्रिया पाट बंदनी नार, रानी लाया हूँ महोबे से, जिसका नाम मछल देना। रानी, मैं तुम्हारे लिए महोबे से एक नई रानी लेके आया हूँ, हाँ उसका ध्यान रखना, और हाँ उसके खाने पीने के लिए वो अपनी बेटी है, वो सुवा बंकनी, हाँ उसे भेज देना, और उसकी रानी करना। अरे भोजन ले जाओ तुम जल्दी से, और मौसी को देव जमाए, कितनी बात सुनी माता से, सुगा पंखनी हुई तैयार, थाल मंगाया है सोने का, जिसमें भोजन भरा समार, घड़ी न गुजरी ना पल बीता, शीश महल में पहुंची जाए, जहां पर रानी मछला बैठी, दाखिल हुई वहां पर जाए, सूरत देखी जब मछला की, दिल में बहुत खुशी हो जाए, मौसी मौसी कहकर बोली, मैं मौसी का ले उंगला। मौसी, मैं आपके लिए खाना लेकर आई हूँ, कृपया करके खा लीजिए। मुझे मौसी मत कहो। अरे भोजन लाई तेरे वास्ते, अब तुम इसको जी मोवाए, इतनी सुनकर मछला जल गई, सुर्खी गई बदन में छाए, और थाल फेंक दिया रानी मछला ने, लोटा पड़ा धरन पे जाए, सुगा पंखनी को ललकारा, कुंवारी तेरा बुरा हो जाए, नाम छोड़ दे तू मौसी का, सासू लगे मछल देना, तू तो कुंवारी ज्वाला सिंह के, कुंवारा मेरा इंदल सीरा है, ब्याह रचाऊ तेरा इंदल से, तुझको दुल्हन ले बना है। तू मेरे दुश्मन ज्वाला सिंह की कुंवारी कन्या है, मेरा पुत्र भी कुंवारा है, मुझसे तेरी शादी कराना चाहती हूँ, मैं अपने पुत्र की शादी तेरे से करवाना चाहती हूँ। जिस दिन आवे मोहबे वाले, तेरा ब्याह देऊं करवाए, इतनी सुनकर सुगा पंखनी मन में गई सना का खाए,
खिड़की बंद गई है कुंवारी की, मुँह से बात कही ना जाए। रोती रोती चली वहाँ से और माता पर पहुँची जाए। मैं नहीं जाऊँ भोजन लेकर, चाहे वो भूखी मर जाए। ऐसी डायन को ले आए, हमको बहू बनाया आए। इतनी बात सुनी माता ने, उसे छाती से लिया लगा है। बोली माता जब कुंवारी से मैं बेटी का लेऊं बला है। अरे भूखे नंगे की नहीं बेटी, और कुछ नीच जात की ना है। भारी राजों की तिरिया है, उसका गिला करो कुछ ना है। बुरा न मानो तुम मछला का, उसको छाए रहा है अभिमान। इनको छोड़ो यहाँ बागों में, अब महुबे का सुनो बयान। अरे जिस दिन पलंग गया मछला का, वक्त सुबह का पहुंचाया है। सवा पहर दिन चढ़ कर आया, जब दिवला ने कहा सुना है। व्रत एकादशी बरती है, और जलपान किया है ना है। गाफिल होकर सो गई मछला, बांदी सुन लो कान लगा है। बाला खाने पर सुबह है, तुम मछला को लाओ जगा है। इतनी सुनकर बांदी चल पड़ी, और कोठे पर पहुंची जाए। रानी जी, रानी जी, रानी जी, रानी जी, रानी जी। अरे बाला खाना सारा ढूंढा, आस पास सब ढूंढा जाए। वहाँ नहीं पलंग मिला मछला का, ना कहीं मछला पड़ी दिखाए। ना कहीं पलंग मिला मछला का, ना कहीं मछला पड़ी दिखाए। जब नहीं पता लगा मछला का, बांदी नीचे पहुँची यहाँ। हाथ जोड़ कर बांदी बोली, मैं रानी का लेऊं बला है। जुलम गुजर गए पर लो हो गई, अब कुछ रहा ठिकाना ना है। मछला नहीं मिली कोठे में, ना मछला का मिला निशान। ना वह पलंग मिला मछला का, रानी सुनो लगा कर कान। ना जाने कहीं धरती खा गई, क्या अंबर में गई समाए। इतनी सुन ली जब बांदी से, रानी गई सना का। हाँ बोलो, बोलो ना, बोलो क्या कहना चाहती हो? रानी मछला अपने कमरे में नहीं है। हाय राम, ये क्या हो गया? सुर्खी उड़ गई है चेहरे की, मुँह का थूक बंद हो जाए। अरे गोसैया मेरे परमेश्वर, करता भली बनाई आए। बांदी बांदी को ललकारा, मैं बांदी का लेऊं बुलाए। जल्दी लाओ आम खास से, मेरे आल्हा को लाओ बुलाए। और जाओ आल्हा को मिला कर लाइए, जाओ जल्दी जाओ। यह मन मान गई बांदी के, और हृदय में गई समाए। चल पड़ी बांदी रनवासों से, और बंगले में पहुंची जाए। जहां दरबार लगाया आला का, दाखिल हुई वहां पर जाए। नजर घूम गई जब आला की, और बांदी के देखा जाए। बोला आला जब ललकारा, बांदी सुन ले कान लगाए। कैसे नैनों में पानी है, मुँह पर रही उदासी छाए। हाथ जोड़ कर बांदी बोली, वो महाराज बना भल्ला। बादल फट गए तेरे महलों में, अब कुछ रहा ठिकाना ना है। बाला खाने को ढूंढा है, सारा ढूंढ लिया घरवार। चोरी हो गई रनवासों में, चोरी गई मछल देना। बांदी, तुम्हारी आंखों में आंसू और चेहरे पर उदासी कैसी? महाराज, महाराज जल्दी चलिए महाराज, रानी अपने कमरे में नहीं है महाराज, जब जल्दी चलिए। इतनी बात सुनी आला ने, धक्का लगा कलेजे जाए। सुर्खी उड़ गई है चेहरे की, जर्दी गई बदन पर छाए। बोला उदल जब ललकारा, भैया मेरे बना फर रहा है। तुम मत सोच करो कुछ दिल में, तुमको कौन पड़ी परवाह है। ना कहीं मछला गई धरती में, ना अंबर में गई समाए। जिस पर भाभी मछला होगी, उस पर गया सनीचर छाए। भैया, जिस पर भी मछला भाभी होगी, उस पर सनीचर आ गया है, उसकी मौत निकट है। अरे आगे आगे आला, आगे आगे आला, उदल पीछे चला तलंग सीरा है। तो कोई घड़ी के अब अरसे में, दाखिल हुए महल में जाए। आला बैठ गया कुर्सी पर, मुँह पर रही उदासी छाए। उदल बैठ गया मूड़े पर, ताला बैठ पलंग पर जाए। जब आला के पिता का निधन हुआ था, आल्हा को आपकी गोद में डाल दिया गया था।
मछला के हरण के बाद पूरे महोबे की ही नहीं आल्हा की ही वरन आपकी इज्जत पर भी आ जाए। बोली दिवलाज अब सैयद से मैं देवर का लेऊं बलाय, जिस दिन पिता मरा आला का तेरी गोदी गया बिठाए, ना कुछ इज्जत गई आला की इज्जत गई तलन सीराय, बात बिगड़ गई गढ़ महबे की अब कुछ रहा ठिकाना ना है। इस पर अरे इस पर जवाब दिया सैयद ने मैं भावी का लेऊं बलाय, होनी होनी रहे है होकर और बिन हुए टले है नाय, बैठी रहो तुम शीश महल में और कुछ सोच करो तुम नाय, क्यों घबरावे अपने दिल में भाभी कौन पड़ी। भाभी श्री खोनी को कौन टाल सकता है, वो तो होकर ही रहती है, लेकिन आप फिक्र ना करें मैं हूं ना, सब ठीक हो जाएगा। 12 बरस का जब इंदल था चोरी गई मछल देना, 12 बरस का जब इंदल था चोरी गई मछल देना, और लौंडा सोबे था महलों में पलंग के ऊपर पांव पसार, कान आवाज पड़ी इंदल के बैठा हो गया राजकुमार, माता माता को ललकारा और माता को रहा पुकार, किया इशारा किया इशारा मंडलीक ने चाचा सुनो तलन सी राय, भेद न देना तुम इंदल को मत कहीं उसे खबर हो जाए, आग बुरी होती माता की लौंडा बिलख बिलख मर जाए, चाची दिखे दादी दिखे माता कहीं दिखती ना है। माता का वियोग बुरा होता है, इंदल को कुछ मत बताइएगा वरना वह माता की याद में रो रो का अपने प्राण त्याग देगा। इन्हीं बातों के अरसे में पहुँचे वहाँ चंदेला राय, बोला राजा जब सैयद से शहर बनारस के सरदार, क्या कुछ पता चला मछला का कहाँ पर गई मछल देनार, ऐसा जतन करो जल्दी से जो मिल जाए पद्मनी नार, जब यह बात सुनी इंदल ने के चोरी गई मछल देनार, तो लौंडा मचल गया महलों में जिसका हाल कहा न जाए। इंदल मत रोइए बेटा, नहीं रो, मैं कह रही हूँ ना मत रो, माँ आएगी जरूर आएगी, लेने गए हैं ना उसको, आएगी बेटा नहीं रो। अरे बंद गई है इंदल की मोह की थूक बंद हो जाए, दे दे हिड़की इंदल रोबे दादी सुन लो कान लगाए, अरे या तो मिला दे मुझे माता से नहीं मैं मरूं कटारी खाए, इतनी बात सुनी आला ने उल्टा गिरा धरन पर जाए, कोली भर ली है इंदल की और छाती से लिया लगाए, जब तक जीवे पिता तुम्हारा तुमको कौन पड़ी परवाह, तुम मत सोच करो माता का तुमको कौन पड़ी परवाह, 1 महीने के अरसे में तुझे माता से देऊ मिला है, बहुत सा समझाया उदल ने जब चुप हुआ इंदल पीरा है। बेटे इंदल चिंता मत करो, तुम्हारी माता कुछ नहीं होगा बेटे, कुछ नहीं होगा, तुम्हारी माता को शीघ्र ही राजमहल लाया जाएगा बेटे, चिंता मत करो बेटे, चिंता मत करो। करी मसलहत सबने मिलकर सबकी एक राय हो जाए, यह तहजीब हुई उदल की चिट्ठी देश देश को जाए, इतनी सुनकर आला बोला भैया मेरा उदय चंद राय, मत ना खबर करो राजों पर ऐसा तुम्हें मुनासिब ना है। तो लौट के जवाब दिया उदल ने मैं दादा का लेऊं बलाय, बिना खबर राजों पर भेजे उनका पता लगेगा ना, लिखी हकीकत सब मोहबे की और मछला का लिख दिया हाल, मोहर करा कर नर उदल की चिट्ठी दई डाक में डाल। कि कहीं नहीं पता लगा मछला का, के कहीं नहीं पता लगा मछला का, उसका खोज मिला कहीं ना, लौट के मिट्टी
अरे लौट के चिट्ठी गढ़ महबे को सब राजों ने लिखी बनाए, बोलाया लाए अबूदल से भैया मेरे बना फल लाए, हमने तुमसे मना किया था तुमने मेरी मानी ना है। इस पर जवाब दिया उदल ने दादा मंडली की अवतार, जब तक शीश रहे कंधे पर कब्जा बनी रहे तलवार। इतनी बात सुनी सैयद ने नरूदल से कहा पुकार, जिस दिन ब्याहने गए आला को राजा राघो मक्ष के द्वार। बेटा उदल, आला को राघो मक्ष ने जो गिजनों का जोड़ा दिया था, जब से वो महोबे आया है उससे कोई काम नहीं लिया गया। तुम जाओ, जाकर उस जोड़े को लेकर आओ। तो उसने जोड़ा दिया गिजनों का, मछला लाई संग लिवाए, जब से आया है महबे में उनसे काम पड़ा है ना है। उनको डाल दिया पिंजरे में और भोरे में दिया छुपाए, अब तुम लाओ उन गिजनों को उदल सुन लो कान लगाए। इतनी सुनकर उदल चल पड़ा और भौरे में पहुंचा जाए, फाटक खोल दिया भौरे का और गिजनों से कहा सुनाए, जब से आए अरे जब से आए हो महबे में तुमसे काम पड़ा कुछ ना है, वक्त बना फर पर गाली है ऐसा वक्त पड़ेगा ना है, चोरी हो गई शीश महल में मछला कहीं मिली है ना है। गिजनों, जब से महल आए हो कुछ काम नहीं पड़ा, शीश महल से रानी मछला चोरी हो गई है, तुम उनका पता लगा दो, तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलेंगे। और अब के मिला दो तुम मछला से यह गुण हम भूलेंगे ना, खिदमतदारी करें तुम्हारी ताबेदार बना फर रहा है। इतनी बात सुनी उदल की जब गिजनों ने कहा सुना है, बैठे रहियो तुम महबे में तुमको कौन पड़ी परवाह, उड़ गए दोनों आसमान को अंबर पंख दिए फैलाए, काले बादल की लाली में जैसे कला कबूतर खाए। मछला रानी तो दिखाई ही नहीं दे रही है कहीं पर, हम बहुत दूर निकल आए हैं लेकिन यहाँ कोई अता पता नहीं है मछला का। अरे बोली गिजनी जब ललकारी, गिज अपने से कहा सुनाए, देश देश में तुम फिर आए कहीं नहीं मिली मछल देनार। काट पथरिया अरे कोट पथरिया बाकी रह गई जहाँ का ज्वाला सिंह सरदार, जो तुम ढूंढो गढ़ पथरी में बेशक वहाँ तुम्हें मिल जाए। महाराज अभी हम पथरीगढ़ नहीं गए, हमें पथरीगढ़ चलना होगा। पथरीगढ़? हाँ। अच्छा, पथरीगढ़ छूट गया है। पथरीगढ़ का राजा तो ज्वाला सिंह है ना? हाँ। चलो ठीक है, पथरीगढ़ चलते हैं, हो सकता है रानी मछला। तो यह मन मान गई गिजनों के और हृदय में गई समाए, करी तैयारी पथरीगढ़ की अंबर पंख दिए फैलाए। ठीक दोपहरी के अरसे में पथरीगढ़ में पहुँचे जाए, जिस दिन गिजनी गई पथरी में अब उस दिन का सुनो बयान। उसी रोज रानी मछला ने गंगा जल से किया स्नान, नहाए धोए कर जब फारिग हुई आला मंडलीक की नार, जहाँ पर धूप थी चंदन चौक में अपना करने लगी सिंगार। जूड़ा उड़ रहा है गिजनों का, अंबर पंख रहा फैला है, जहाँ पर महल था रानी मछला का, शीश महल पर पहुँचा जाए। ज्वाला का महल है ये तो मछला रानी ही है, चलो हमें पास में चलकर देखना चाहिए। तो इतनी सुन ली जब गिजनों ने, इतनी देखा जब गिजनों ने, गिज अपने से कहा सुना, यही है रानी मंडलीक की जिसका नाम मछल देना। अब पर झांप लिए दोनों ने सूरज की ली ओट कराए, साया हो गया रानी मछला पर जैसे गई बदरिया छाए। इंधे उंधे रानी देखे जब ऊपर को देखा जाए, उड़ता देखा जब गिजनों को दिल में बहुत खुशी हो जाए।
किया इशारा दोनों हाथ का और गिजनों को रही बुलाए। देखिए सारा रानी मछला का गिजनी नीचे उतरी आए। और रात और दिन की दौड़ धूप में दाखिल हुए महुबे में यार। जहाँ कचहरी थी आला की जब वहाँ दोनों पहुँचे जाए। बोला आला जब ललकारा मैं गिजनों का ले बलाए। कौन से गढ़ में रानी मछला का तुमने पता लगाया जाए। मछला का कुछ पता लगा भाई? कौन से गढ़ में? तुम ही तो हो जो उसका पता लगा सकते हो। कितने दिन हो गए उसे जाए हुए, आज तक उसको पता नहीं लग पाया मछला कहाँ। के उसका पता लगा पथरी में ज्वाला सिंह ले गया चुराए। दोस्त नहीं है कुछ मछला का वो महाराज बना भला। इतनी सुन ली, अरे इतनी सुन ली जब उदल ने गुस्सा भरा बदन में जाए। काल भगवती नर उदल ने, अरे काल भगवती नर उदल ने नंगी ली तलवार उठाए। करी तैयारी पथरी गढ़ की अब क्यों रखी देर लगाए। क्या है मसाला ज्वाला सिंह पर जो मेरा करे सामना आए। उसकी क्या मजाल जो हमारा सामना करेगा। पथरी गढ़ जाने की तैयारी की जाए, हम जाके पथरी गढ़ खुद देखेंगे। अरे इतनी बात सुनी उदल की जब ताला ने कहा सुना। कोली भर ली है उदल की और छाती से लिया लगा। रूप बदल कर चलो यहाँ से बेटा मेरे उदय चंद्राय। पहले चलकर पथरी गढ़ में तुम रानी को देखो जाए। भेस बनाकर मनहारी का तुम वहाँ चूड़ी बेचो जाए। खप्पर झोली, अरे खप्पर झोली मुझको दे दो जोगी बने तलन सिराए। खप्पर झोली मुझको दे दो जोली बने तगन सिराए। खप्पर झोली मुझको दे दो जोगी बने तलन सिराए।